أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد صلوات ثم الصلاة والسلام على دعوة النبوية والسولة الحيدرية والإسوة الفاطمية والهلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والماثر الباقرية والعسار الجعفرية والعلوم الكازمية والحجاج الرزبية والجود التقوية والنقاوة النقبية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية القائمة أمر الله الصلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد دعاء سلام ديما من زمان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى عبي في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين صلوات اللهم صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم تمام تعریفیں تمام حمد و ثنا اسی معبود برحق کو زیبا ہے جو مالک کون مکان ہے جو بادشاہ عرش و فرش ہے جو خالق انس و جان ہے رب العالمین کہ جو ایسا رزاق اکبر ہے کہ پتھر میں موجود کیڑے سے بھی بے خبر نہیں ہے اس کو بھی رزق پہنچانے والا ہے میرا اور آپ کا پروردگار کہ جس نے ہمارے لیے زمین کا فرش بچھایا آسمان کا شامیانہ تانا جو ایسا اول ہے کہ اس سے پہلے کوئی اور اول نہ تھا جو ایسا آخر ہے کہ اس کے بعد کوئی اور آخر نہ ہوگا کہ جس کو دیکھنے سے دیکھنے والوں کی آنکھیں عاجز ہیں وہ رب العالمین کے جس کو بیان کرنے سے سننے والوں کی عقل حیران ہے بعد حمد و ثنا پروردگار عالم ہم سب کا ہزار ہزار درود و سلام و محمد و آل محمد پر ہزار ہزار درود و سلام ہو ان ہستیوں پر جو مظہر کبریا ہیں جو وجہ تخلیق کائنات ہیں جو ہدایت کا سرچشمہ ہے سرچشمے اس کائنات میں شمع ہدایت بن کر آئے ہیں تو ہم خدا کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے کہ اس نے ہمیں دامن محمد و آل محمد سے وابستہ کر دیا ان ہستیوں کا چاہنے والا بنایا جو خدا کو محبوب رکھتے ہیں اور ان لوگوں کو محبوب رکھتے ہیں جو خدا سے محبت کرتے ہیں ہر اس عمل کو محبوب رکھتے ہیں جو خدا کی محبت میں کیا جاتا ہے جتنا بھی شکر اس ذات واجب کا ہم ادا کریں کم ہے اور ادا کر ہی نہیں سکتے جیسا کہ میں نے پہلی مجلس میں کہا تھا ہر فرش جب بھی کسی بھی فرش عزا پر جائیں جب اس فرش عزا پر ہم بیٹھتے ہیں نا تو دیکھیے ہم منزل شکر پر ہوتے ہیں کہ خدا نے ہمیں یہاں لا کر بٹھا دیا اور اتنی زندگی عطا کی
कितने लोग ऐसे हैं जो पिछले बरस हमारे साथ मौजूद थे और इस साल मौजूद नहीं है। तो शुक्र है उस परवरदिगार आलम का कि उसने मुझे और आप सबको इतनी जिंदगी अदा की कि फिर इस फर्श अज़ब पर बैठने की सआदत नसीब हुई, कि इस फर्श अज़ब पर जब बैठ कर हमारी आंखों से अश्क जारी होते हैं तो खुदा हुसैन इब्ने अली के गम में बहने वाले आंसुओं से हमारे गुनाह ने कबीरा और सगीरा को बख्शता है। खुदा हमारी मनाजिल को आसान करता है। खुदा ने हमें तौफीक दी कि इस फर्श अज़ाए सैयद और शहदा पर आकर बैठे जो नूरानी फर्श। तो हमारी गुफ्तगु नहजुल बलागा के बारे में चल रही है और देखिए मैं इस काबिल नहीं कि नहजुल बलागा के चंद जुम्ले, क्योंकि मासूम की जुबान से निकले हुए एक लफ्ज की भी कोई तशरीह तफसीर बयान नहीं कर सकता। खुतबा हमाम, खुतबा मुत्तकीन के जिसमें मौलाए कायनात अली इब्ने अबी तालिब ने 110 अपने चाहने वालों की मुत्तकीन के सिफात, इमामुल मुत्तकीन है ना, 110 सिफात बयान की है कि मौला का चाहने वाला कैसा होता है। रोजाना एक दो सिफत आपके सामने बयान होती है। तो सैयद रजी ने जो नहजुल बलागा को कंपाइल किया है, मैंने पहले भी बयान किया था, तीन हिस्सों में तकसीम किया। पहले हिस्सा खुतबात अमीर अल मोमिनीन है जो मौला की तकारीर है, जो खुतबात है तकरीबन मेरे ख्याल 241 या 249 खुतबात है। दूसरा हिस्सा जो है मकतूबात पर है, जो मौला के खतूत हैं, जो मौला की वसीहतें हैं, जो मौला की नसीहतें हैं, मालिक उश्तर के नाम, इमाम हसन मुज्तबा के नाम। दूसरा हिस्सा वो है जो तकरीबन 79 है। और तीसरा हिस्सा कलमात क़िसार का है, यानी कि वन लाइनर या टू लाइनर वो अक़वाल अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब कि जो उन्होंने जमा किए हैं वो तकरीबन 489 है। तो इस तरह से तीन हिस्सों में तकसीम किया है सैयद रज़ी ने नहजुल बलागा को। और नाम नहजुल बलागा यानी कि बलागत का रास्ता, क्योंकि वो फसीह बलीग खुतबात है मेरे मौला के, वो फसीह बलीग जुबान है अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब की, कि जो कुरान से मुशाबे है, कि आज भी बड़े बड़े उलमाए कराम मौला के चाहने वाले मुतअज्जब और मुतअय्यर हैं कि अली इब्ने अबी तालिब के खुतबात वो खुतबात हैं जो समझ नहीं आते। आसान नहीं है मौलाए कायनात के खुतबात को समझना, इल्मे अली का अहाता करना वो मुमकिन नहीं है कि जिसमें खुतबाते खुतबे मुत्तकीन में मेरे मौला का एक जुमला है, इमाम इरशाद फरमाते हैं अपने चाहने वालों के लिए कि जो मुत्तकी होता है दुनियावी ख्वाहिशात उसकी कम होती हैं। तो देखिए अगर मैं और आप आज जमाने पर अपने आप पर निगाह दौड़ाए, हम जिस दौर में जी रहे हैं, हम जिस दौर में रह रहे हैं, तो हम तो फकत इस दुनिया के लिए ही जी रहे हैं। भाई हमारे ये चाहिए, बेहतरीन घर होना चाहिए, आज ये गाड़ी है तो इससे बेहतर होनी चाहिए, आज बच्चे यहाँ पढ़ रहे हैं तो इससे बेहतर यूनिवर्सिटी में पढ़े, मतलब इंसान की ख्वाहिशात लामहदूद है जो खत्म होने वाली नहीं है। और इमाम कह रहे हैं कि जो मुत्तकी है उसकी दुनिया में ख्वाहिशात इतनी नहीं है जो खत्म होने का नाम नहीं ले रही। मुख्तसर करके बयान कर रही हूँ, बोला कह रहे हैं जो मुत्तकी, एक सिफत बयान की है, जो मुत्तकी होता है, जो हमारा चाहने वाला होता है, जो तक्वा और परहेजगारी के रास्ते पर गामजन होता है, उसका कल्ब पाक ताहिर होता है, उसका कल्ब नूरानी होता है, हमारी मोहब्बत से सरशार होता है, उसके कल्ब में नूर इलाही की तजल्ली होती है या नूर मोहम्मद व आले मोहम्मद की तजल्ली होती है। अहले सुन्नत के मशहूर मारूफ इमाम शाफाई एक जुमला कहते हैं, वो कहते हैं कि अगर शाफाई के दिल को चीरा जाए तो उस पर फकत और फकत दो ही सतरें नजर आएंगी, एक जानेब लिखा हुआ होगा कि शाफाई का दिल मोहब्बत इलाही से, तौहीद इलाही से सरशार है,
और दूसरी जानिब लिखा हुआ होगा कि मोहब्बत मोहम्मद व आल मोहम्मद से सरशार है। वैसे भी मोमिन के दिल में दो नूर मासूम के जुमले हैं, होने चाहिए, एक रहमत इलाही का नूर और एक खौफ इलाही का नूर, दो नूर होने चाहिए। यानी कि रहमत खुदा की, रहमत की हमेशा उम्मीदवार रहो और खौफ खुदा से हमेशा, खौफ खुदा से गुनाहों से दूर रहो। खुदा का खौफ इतना होना चाहिए कि तुम अपने आप नेक अमाल अंजाम दो और गुनाहों से दूर रहने की कोशिश करो। तो मौला खुद बे मुत्तकीन में एक मुत्तकी की सिफत बयान करते हुए इरशाद फरमा रहे हैं कि जो हमारा चाहने वाला होता है उसका कल्ब कसाफतों से दूर होता है, कसीफ नहीं होता, पाको पाकीजा होता है। उसके कल्ब में हमारे नूर की तजल्ली होती है, नूर इलाही की तजल्ली होती है। और उसके बाद इमाम इरशाद फरमाते हैं मुत्तकी की एक सिफत यह है कि वह हमेशा बुलंद सोचता है, क्योंकि अली का चाहने वाला है, आला सोचता है, अमीरुल मोमिनीन का चाहने वाला है, इमामुल मुत्तकीन का चाहने वाला है, नादे अली का पढ़ने वाला है। कहा हमेशा बुलंद सोचता है, आला सोचता है, उलू होता है, बुलंद होता है हमारा चाहने वाला, किसी से घबराता नहीं है, खौफजदा नहीं होता, क्योंकि हमारी मोहब्बत का नूर उसके कल्ब में मौजूद होता है। इसके लिए एक मुख्तसर सा वाक्य बयान करूं, बेशुमार मौला के चाहने वाले दूसरे खवातीन का चूंकि मजमा है, कहते मौला की एक चाहने वाली सहाबिया कि जिसका नाम दारमिया था, इतनी मशहूर थी किस वजह से कि जब देखो उसकी जबान पर फजाइले अली इब्न अबी तालिब, हमेशा उसकी जबान पर फजाइले अलवी, कसीदा अलवी, मौजजात अलवी से उसकी जबान हर वक्त सरशार रहती थी। अमीर शाम एक मरतबा जब मक्का गया है, ख्वाहिश का इजहार किया, कहता है कि दारमिया से मुलाकात करना चाहता हूं, मिलना चाहता हूं उस सहाबिया से जो अली इब्ने अबी तालिब की आशिक है। अर्ज के बुलाया गया दारमिया को कि भाई अमीर शाम ने मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया है। दारमिया पहुंची, बहुत सारे लोग कसीर तादाद में मौजूद हैं जो कि सबके सब अमीर शाम के जाने वाले हैं। कहता है कि एक मरतबा के ए दारमिया, हर वक्त तेरी जबान पर, तेरे लबों पर अली के कसीदे रहते हैं, तेरी जबान पर हर वक्त अली इब्न अबी तालिब के फजाइल यानी कि फजाइल अलवी से तेरी जबान सरशार रहती है, मौजजात अलवी तू हमेशा बयान करती है कहीं पर भी हो, तो अली से कितनी मोहब्बत करती है, अपने आप को देख, क्योंकि कहते हैं सियाह रंग की थी और दुनियावी हुस्न उसके पास नहीं था, दुनियावी खूबसूरती उसके पास नहीं थी, लेकिन बातनी हुस्न से मालामाल थी, बातनी हुस्न इतना था, आले मोहम्मद की मोहब्बत में सरशार थी, आशिक थी। कहती है हाँ मैं अपने मौला की चाहने वाली हूं, मैं अपने मौला की आशिक हूं। कहा अली से क्यों इतनी मोहब्बत करती है, अली से इतना इश्क क्यों करती है? कहती है कि अली आदल है, अली इंसाफ है, अली हाजत रवा है, अली मिस्कीनों का और बेकसों का सहारा है, अली इमाम आदल है। यानी कि फौरन बस सवाल करना था जबान से, मेरे मौला के फजाइल शुरू हो गए। कहता है ऐसा अली ने तुझे क्या दिया, मुझसे क्या चाहती है? बस कहते हैं कि दारमिया ने फौरन कहा मुझसे क्या चाहती है। दारमिया कहती है कि 100 सुर्ख बालों वाले ऊंट चाहती हूं, अगर तू मुझे दे दे, और बमए गुलामों के, जैसे मैं कहूं कि अगर आज के दौर में इतने इतने कीमती तरीन ऊंट, सबसे महंगी सवारी और उसके बाद कीमती तरीन ऊंट, जैसे कि इस जमाने में अगर कोई कहे कि हमें हवाई जहाज प्लेन चाहिए, हमें पायलट के चाहिए या शिप चाहिए,
तो इस तरह से कहा कि मुझे सुर्ख बालों वाले 100 ऊंट चाहिए और बवे गुलामों के चाहिए। किस तरह से कि अगर मैं उनसे जो अहले बैत के चाहने वाले हैं, जो मोहम्मद वाले मोहम्मद के चाहने वाले हैं, उनकी खिदमत करूंगी। वो कहता है कि अगर मैं तुझे ये दे दूं तो तेरी नजर में मेरी क्या अहमियत है। कहा अली अली है और तू तू है, मेरे मौला की पैरों की खाक के बराबर भी नहीं है। उसके सामने खड़ी हुई कह रही है, कहा मेरे मौला के पैरों की खाक के बराबर भी नहीं है। ये सुनने के बावजूद भी मुस्कुराकर अपने गुलाम से कहता है कि दारमिया जो कह रही है इसको दे दो, सुर्ख बालों वाले ऊंट जो माल से लदे हुए और बवाए गुलामों के हो इसको दे दो। बस कहते हैं कि उसको दे दिए गए। कहा अगर अली होते तो क्या तुझे इतना अता करते, जो अपने मौला की तो इतनी आशिक इतनी चाहने वाली है, अगर अली होते तो इतना नवाजते इतना अता करते। देख मैंने तुझे जो तेरी जबान से निकला फौरन दे दिया, जबकि तू मेरी चाहने वाली नहीं है। कहा इतना देते? कहा हरगिज ना देते। अली 100 ऊंट तो क्या, मेरा इमाम एक ऊंट भी ना देता, एक ऊंट तो क्या, एक ऊंट का बच्चा भी ना देता। कहा फिर भी अली से इतनी मोहब्बत है? कहा हाँ, क्योंकि मेरा मौला वो है, मेरा इमाम वो है कि जो बैतुल माल को लोगों को खरीदने के लिए इस्तेमाल नहीं करता, बल्कि लोगों रियासत में जो मुश्किलात होती हैं, जो लोगों की परेशानियां होती हैं, लोगों की परेशानियों को दूर करने के लिए इस्तेमाल करता है। और जो हम अली के चाहने वाले हैं, उन्हें माले दुनिया की कुछ तमन्ना नहीं है, मौला से माल नहीं चाहिए। तो मौला ने कहा, क्या कहा नहजुल बलागा में, कि जो हमारा चाहने वाला होता है वो बुलंद सोचता है, उसका दिल पाकीजा होता है, कसाफतों से दूर होता है, और दुनियावी माल उसके कुछ बिगाड़ नहीं सकता। यानी कि अगर दुनिया में कितनी भी मालो दौलत आ जाए, लेकिन जो हम से मोहब्बत करता है वो हम ही से करता रहेगा। तो ऐसी ऐसी हस्तियां गुजरी हैं तारीख शियत की। एक औरत की बात है, क्योंकि ख्वातीन का मजमा है, क्योंकि मेरे मौला अहले बैत अतहार की हस्तियां वो हस्तियां हैं कि जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी कुर्ब इलाही के लिए गुजारी, जो अमल किया रजा इलाही को हासिल करने के लिए किया, और बतन इल्लाह अमल अंजाम दिया है, खुदा का अब्द बन के जिंदगी को गुजारा है, और अब्दियत की उस मंजिली कमाल पर फाइज नजर आते हैं। अली ने पूरी जिंदगी खुदा की अब्दियत में गुजारी, और मुमकिन नहीं कि अली के जिस बेटे पर भी निगाह की जाए तो हर मासूम की जिंदगी इस तरह से अब्दियत की मंजिल कमाल पर फाइज नजर आती है। अब्दियत का वो मजहर है कि कायनात में मिसाल नहीं मिलती। खुदा के ऐसे आशिक, ऐसा इश्क इलाही से सरशार है कि घर बार लुट जाए लेकिन खुदा का नाम बाकी रहे। अगर रब की रजा है, खुदा की रजा है। आज ये जो आपके और मेरे सियाह लिबास, आज ये फर्श अजा इस बात की गवाही दे रहा है कि अली के लाल का गम मौजूद है। 1400 बरस गुजर गए, हमारा अगर कोई चाहने वाला इस दुनिया से गुजर जाता है, देखिए दस्तूरे जमाना है, बड़े बड़े चाहने वाले चले जाते हैं, लेकिन मरने के दिन जो अफसोस होता है स्वयं तक कम हो जाता है, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता और गम कम हो जाता है। ये कैसा गम है अली और फातिमा के लाल हुसैन बने अली का, जो कम नहीं होता। और आज मुहर्रम की 5 तारीख हो गई, आज हर फर्श अजा पर, हर
इमाम बारगाह में हर जगह मुहर्रम की 5 तारीख एक ऐसी हस्ती के नाम से मंसूब है जो हुसैन का कड़ियल जवान बेटा अली अकबर है। औलाद वाली माएं बैठी हुई हैं, खुदा आप सबके जवानों को सलामत रखे अली अकबर की जवानी के सदक़े में। मैं पहले भी शायद बयान कर चुकी हूँ, बल्कि जहां मैं इस शहजादी की मजलिस पढ़ती हूँ हर जगह जरूर बयान करती हूँ, मेरी शहजादी ज़ैनब ये कहती है, अगर किसी बीबी की कोई हाजत पूरी ना होती हो तो जिस फर्श अजा पर मेरे भाई के कड़ियल जवान का पुरसा दिया जाए, जिस फर्श अजा पर अली अकबर के मसाइब बयान हो, उस फर्श अजा पर बैठकर इस अंदाज से रोना जैसे कोई मांगते कड़ियल जवान की लाशें पर रोती है। और जब तुम्हारी सदाएं बुलंद हो, बावाज़े बुलंद गिरिया करते हुए, खुदा तुम्हारे जवानों को सलामत रखे, बावाज़े बुलंद गिरिया करते हुए अपना सरो सीना पीटते हुए एक मरतबा मेरे भाई को उसके कड़ियल जवान का वास्ता दे देना और उसके बाद अपनी हाजत मांगना। मेरी बीबी कहती है तुम नामराद उस फर्श से नहीं लौटाए जाओगे। तो बीबियों आज मुहर्रम की 5 तारीख, आज उस शहजादे के मसाए बयान करने हैं। कोई हुसैन के दिल से पूछे कि अली अकबर क्या था, अली अकबर क्या थे, कोई हुसैन के दिल से पूछे। औलाद वाली माएं बैठी हुई हैं, खुदा आप सबके जवानों को सलामत रखे कि अली अकबर के लिए हुसैन क्या थे। रिवायात ये कहती हैं कि एक मरतबा जब अली अकबर छोटे से थे ना, लैला ने सुलाने के बाद झूले में लिटाया, आधी रात को लैला को अली अकबर के झूले के करीब एक साया नजर आया। लैला कहती है कौन है, मेरा अकबर अभी अभी सोया है। आवाज आई, लैला मैं हुसैन हूँ। कहा मौला इस वक्त यहाँ? कहा क्या करूं, इस बच्चे की मोहब्बत मुझे सोने नहीं देती, दिल चाहता है एक मरतबा इसके चेहरे की जियारत कर लूं, ये मेरे हूबहू मेरे नाना की शबी है। कोई पूछे हुसैन के दिल से कि अली अकबर क्या थे। बस बीबियों खुदा आपकी हाजतों को पूरा करे इस शहजादे के सदक़े में। आज इतनी बीबियां इस फर्श आज़ा पर आई हुई हैं इस शहजादे के सदक़े में, खुदा सबकी हाजतों को पूरा करे, साहिब खाना की हाजतों को पूरा करे। यकीनन आज इस फर्श आज़ा पर लैला भी आई हुई होंगी अपने कड़ियल जवानी का पुरस्ता लेने के लिए। आज इस फर्श आज़ा पर मेरे मौला हुसैन आए होंगे, अली अकबर का पुरस्ता है। आज इस फर्श आज़ा पर अजब नहीं अली अकबर की बहने सकीन और फातिमा सुगरा भी आई हुई होगी, भाई का पुरसा है। खुदा हर बहन की मान को सलामत रखना सुगरा के भाई के सदक़े में, आशिक है सुगरा अली अकबर की। खुदा हर बहन के भाई को सलामत रखे जो बीबियां गिरिया करती हैं शहजादे के लिए। मेरी बीबियां दुआएं देती जाती हैं और जो बीबियां अकबर, वैसे मुमकिन नहीं कोई अकबर को ना रोए, लेकिन जो अली अकबर को नहीं रोती, यकीनन मेरी शहजादी ज़ैनब कहती है मेरे अकबर को ना रोने वालों, काश तुमने मेरा कड़ियल जवान देखा होता, इतना हसीन लाल था लैला का। बस बीबियों रिवायात ये कहती हैं, इस शहजादे के मसाइब तवील है, मुख्तसर करके बयान करूंगी। बस रिवायत ये कहती है करबला के मैदान में वो वक्त भी आया, मैंने सब कुछ छोड़ दिया कि अली अकबर ने किससे इजाजत दी और कैसे इजाजत मिली। बस रिवायत ये कहती है कि हुसैन इब्ने अली सर पे अमामा बांधते जाते थे और कहते जाते थे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अली अकबर चले हैं। हुसैन कहते हैं मेरे लाल अली अकबर जब तक मुमकिन हो सके बूढ़े बाप को पलट पलट कर देखते रहना, सर से पांव तक अली अकबर को देखा, जानिबे आसमान ने कहा कि परवरदिगार गवाह रहना, अब इस वक्त उस कड़ियल जवान को भेज रहा हूँ, जब मुझे अपने नाना की याद आती थी तो मैं इसके चेहरे की जियारत कर लिया करता था। अली अकबर चले हैं, अली अकबर चले हैं, हुसैन पीछे पीछे चल रहे हैं। अली अकबर क्या बात है, मेरे लाल आगे क्यों नहीं बढ़ते, बाबा मैं आगे जाता हूँ, कोई सियाह पोश बीबी मेरे करीब आकर कहती है अली अकबर मेरा हुसैन बूढ़ा है तो कड़ियल जवान है। मेरा लाल सुबह से
नाशो पे नाशीला रहा है। अरे बस बीबियों, अली अकबर चले हैं, अली अकबर चले हैं, तीन हमले किए हैं, कल्बे लश्कर पर हमला किया, मैमने पर हमला किया, मैसरे पर हमला किया। रिवायत ये कहती है, उधर ज़ैनब तड़प रही है, अम्मा फिजा मुझे शहजादे की जंग बताती रहना। एक मरतबा फिजा के चेहरे का रंग उतरा, ज़ैनब खड़ी हो गई, अम्मा फिजा मेरा अकबर तो खैरियत से, बीबी तेरा अकबर तो खैरियत से है, लेकिन मेरा हुसैन कभी सरजमीन कर्बो बला पर इधर दौड़ता है, कभी फातिमा का लाल उधर दौड़ता है। कहता है परवरदिगारा एक मर्तबा मुझे मेरे कड़ियल जवान से मिला दे। बस ज़ैनब ने पेशानी को सजदे में रखा, लैला ने पेशानी को सजदे में रखा, ए याकूब से यूसुफ को मिलाने वाले, एक मर्तबा शहादत से पहले ज़ैनब कहती है मेरे भाई को कड़ियल जवान से मिला दे। ज़ैनब की दुआ मुस्तजाब हुई। अली अकबर आए, बाबा बाबा अगर दो घूंट पानी मिल जाए तो जंग का नक्शा बदल दो। अली अकबर जाओ, अब तुम्हें हौज़े कौसर पर तुम्हारे दादा अली सैराब करेंगे। अब बस बीबियों वक्त वो आया, अली अकबर दोबारा मैदान में आए हैं। उधर उमर साद ने कहा एक एक करके ना जाओ, बनू हाशिम का नौजवान है, अली का पोता है, चारों जानिब से घेरो। बस चारों जानिब से घेरा गया। रिवायत ये कहती है एक शकी ने कहा अली अकबर से, अली अकबर तुमने तो अपने दादा की जंग याद दिला दी, तुम तो यहाँ लड़ रहे हो, लेकिन दरे खैमा से तुम्हारी फूफी बाहर आ गई, कहते हैं धोखे से मारेंगे। अली अकबर ने गर्दन घुमाई खैमे की जाने, उधर हसीन इब्ने नुमैर मलाऊन ने एक तवील नेजा, अरे लैला के चांद के सीने में उतार दिया, आर पार हो गया। अभी अली अकबर घोड़े पे संभल नहीं पाए थे, किसी ने सर पे ऐसा गुर्ज मारा, ऐसा गुर्ज मारा, हुसैन का कड़ियल जवान घोड़े पे संभल न सका। आवाज दी, बाबा सलाम आखिर कबूल कर लीजिए। अली अकबर कहते हैं बाबा मैदान में ना आना, अरे बूढ़े कांधों से कड़ियल जवान का जनाजा उठाया ना जाएगा, खुदा आप सबके जवानों को सलामत रखे। बस बीबियों वो वक्त आया, मैं नहीं जानती मेरा और आपका मौला कैसे कड़ियल जवान के पास पहुंचा। खुदा करबला जाना नसीब करे, चश्मे तसव्वुर में लाइए, कहां खयाम हुसैनी कहां मकाम अली अकबर। अरे हुसैन कहते थे दश्ते नहीं नवा मेरा अकबर किधर गया, ए अर्ज़े करबला मेरा अकबर किधर गया। अली अकबर के पास पहुंचे हैं, बस आखिरी चंद जुमले बयान कर रही हूँ। अली अकबर का सर जानू पर रखा, एक मर्तबा देखा अली अकबर ने हाथ सीने पे रखा हुआ, मेरे लाल सीने से हाथ हटाओ, कहा नहीं बाबा। अली अकबर मैं तुम्हें कह रहा हूँ हाथ सीने से हटाओ, कहा बाबा देखा ना जाएगा, इमाम वक्त तुम्हें हुक्म दे रहे हैं अकबर हाथ हटाओ, औलाद वाली माओ अली अकबर का हाथ हटा। हुसैन की निगाह सीना अली अकबर पर पड़ी, हुसैन हुसैन न रहे। एक मर्तबा नजफ की जानिब रुख किया, या अली मुश्किल कुश आज बेटे की मुश्किल कुशाई के लिए आ जाइए। अल्लामा अमीनी एक अजब जुमला कहते हैं, अल्लामा अमीनी कहते हैं हुसैन की जान निकलने का वक्त कुछ और है, हुसैन की शहादत का वक्त कुछ और है। जब किसी ने अल्लामा अमीनी से पूछा ना, कहते हैं जान उस वक्त निकल गई फातिमा के लाल की, जब कड़ियल जवान के सीने से परछी का फूल निकाला, और शहादत उस वक्त हुई थी जब बादल सीने पे सवार हुआ। बस बीबी आखिरी जुमला, हुसैन ने जख्म अली अकबर को देखा, कड़ियल जवान ने सरजमीन कर्बला पर एड़ियां रगड़ी, अरे रसूल अल्लाह ने मदीना छोड़ा, अम्मा फातिमा जहरा गई, अली ने नजफ छोड़ा, अरे पंजतने की जगह जमा हो